गृहमंत्रालयानं माजी अग्निवीरांना निमलष्करामध्ये सहभागी करून देण्याच्या निर्णयाचं निमलष्करी दलाकडून स्वागत करण्यात आलं आहे तसंच अग्निवीर योजनेबाबत पसरवत असलेल्या अफवांना देखील निमलष्करी दल उत्तर देत आहे सशस्त्र सीमा बलात कॉन्स्टेबलच्या कौ बलात, भरतीमध्ये दहा टक्के जागा माजी अग्निवीरांसाठी राखीव ठेवण्यात आल्या आहेत तसंच पहिल्या तुकडीतल्या माजी अग्निवीरांना कोणत्याही प्रकारची शारीरिक कार्यक्षमता चाचणी द्यायची आवश्यकता नाही असं सशस्त्र सीमा बलाचे महासंचालक दलजीत सिंग यांनी सांगितलं सशस्त्र सीमा बलने का एक्स अग्निवीर के लिए कोटा निर्धारित है ये संशोधन हमारे एसएसबी के रिक्रूटमेंट रूल्स में कर दिया गया है इसके साथ साथ जो पहला बैच आएगा उनको पांच साल का एज रिलैक्सेशन भी उपलब्ध है इसके साथ साथ एक्स अग्निवीर के लिए इस रिक्रूटमेंट में कोई भी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जिसको हम पीईटी बोलते हैं वो नहीं किया जाएगा माजी सोबत काम करना रेलवे पुलिस दल उत्सुक भरती, दलाला नवी शक्ति ऊर्जा देल तस दला मनोबल वाढ़ेल विश्वास आरपीएफ से महासंचालक मनोज यादव व्यक्त किया जो भी भर्ती आरक्षक यानी कांस्टेबल के लेवल पे होगी उसमें भी सभी श्रेणियों में दस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया जाएगा न सिर्फ आरक्षण दिया जाएगा बल्कि उनको आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी जो दिसंबर व दिसंबर 2026 व जनवरी 2027 में जो पहला बैच अग्निवीरों का आर्मी नेवी एयरफोर्स से डिस्चार्ज होगा उनके लिए ये छूट की सीमा पांच वर्ष होगी लेकिन उसके पश्चात जो बैचेस आएंगे उसके लिए यह तीन वर्ष की सीमा की जाएगी और तीसरी एक बहुत महत्वपूर्ण छूट जो दी गई है वो ये है कि जो परीक्षा होगी उसमें एक शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है तो वो टेस्ट की आवश्यकता अग्निवीरों को नहीं होगी आरपीएफ बहुत उत्सुक है कि जब अग्निवीर आए हम उनका स्वागत करें अपने बल में और उनके आने से आरपीएफ को भी एक नई ऊर्जा एक नई गति और एक नया मनोबल मिलेगा